A very warm good morning to all my dear students. I welcome you all once again in your English class, and today my dear students we are going to read one of our poem in our textbook, that is Beehive, named as The Lake Isle of Innisfree. Okay, तो हमारे आज इस प्यारे से पोइट्री का जो नाम है, इस पोइट्री का जो नाम है वो है द लेक आइल ऑफ इनिसफ्री, विच इज़ अ चैप्टर नंबर 4. ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट द चैप्टर नंबर 4 नेम्ड एज द लेक आइल ऑफ इनिसफ्री, रिटन बाय द पोएट नेम्ड एज मिस्टर विलियम बटलर. Okay, so the name of the poet is Mr. William Butler. So let us see what the poet is trying to transmit to us. What is the message behind this beautiful poetry? Who is the character of this poetry? What is it about? What are the word meanings of this poetry? So let's begin. This well-known poem explores the poet's longing for the peace and tranquility of Innisfree, a place where he spent a lot of time as a boy. The poem is a lyric. तो यहाँ पर आप लोगों को बताया जा रहा है बच्चों कि यहाँ पर जो हमारे पोएट हैं विलियम बटलर ईस्ट जो हमारे पोएट हैं वो यहाँ पर अपने बचपन के दिनों के बारे में इस पोएट्री को लिख रहे हैं. उनका जो बचपन था एक जगह में बीता था जिस जगह का नाम था इनिसफ्री. ठीक है, तो इनिसफ्री में जब वो रहा करते थे, वहाँ की खूबसूरती, वहाँ की शांति, वहाँ की ट्रैंक्विलिटी का मतलब है कि वहाँ का जो रूप रंग था, उस जगह की जो मासूमियत थी, जो उसका कुदरतीपन था, उसकी नेचुरलिटी थी, ये सब जो उसका परिवेश था वह सब उनको जो है अब वो याद आ रहा है. तो उस जगह को याद करते हुए, वहाँ की शांति को याद करते हुए, वहाँ की सुंदरता को याद करते हुए हमारे जो पोएट हैं वो अपने इस पोएट्री को लिखते हैं. जहाँ पर इनिसफ्री जो उस जगह का नाम है, वहाँ पर उन्होंने अपने बचपन का ज़्यादातर जो दिन है वो बिताया है. तो काफ़ी लिरिकल वे में उन्होंने ये पोएट्री लिखी है. आइए स्टार्ट करते हैं. आई विल अराइज एंड गो नाउ एंड गो टू इनिसफ्री and a small cabin built there of clay and wattles made. 9 beans rose will I have there, a hive for the honeybee, and live alone in the bee loud glade. तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि I will arise and go now and go to Innisfree. मैं उठूँगा, आगे बढ़ूँगा और अभी इसी वक्त चला जाऊँगा कहाँ? Innisfree. And a small cabin built there of clay and wattles मेड. और वहाँ पर जाकर मैं अपना एक छोटा सा घर बनाऊँगा. वो घर मैं किससे बनाऊँगा? मिट्टी से और पेड़ों की टहनियों को यूज़ करके मैं वहाँ पर अपना एक छोटा सा घर बनाऊँगा. इसके अंदर मेरा एक छोटा सा केबिन होगा. 9 bean rows will I have there and a hive for the honeybee. मेरे उस घर में जो सामने छोटी सी जगह होगी वहाँ पर मैं बीन्स की खेती करूँगा. वो कह रहे हैं बीन्स के खेती मतलब उसकी खेती को करने के लिए मैं 9 रोज़ बनाऊँगा और उस रोज़ में मैं क्या डाल दूँगा? बीन्स के बीजे डाल दूँगा, और जिससे बाद में जब उसके पेड़ निकल आएंगे तो मैं उनकी खेती करूँगा. मेरे घरों की दीवारों पर तब तक हो सकता है कि हनी बीज जो हैं अपने क्या बना ले? छत्ते बना लेंगी. एंड आई लिव अलोन इन द बी लाउड ग्लेड. और उस ओपनिंग स्पेस में जहाँ पे मधुमक्खी का छाता होगा, मेरे उगाए हुए बीन्स की सब्जियों के खेत होंगे, मेरा छोटा सा वो प्यारा सा घर होगा, वहाँ पर मैं आराम से अकेले शांति से क्या करूँगा? रहूँगा. ऐसा कौन बोल रहा है बच्चों? पोएट बोल रहे हैं. मतलब वो इनिसफ्री में जा कर के अपना घर बना करके खेती करके शांति से रहना चाहते हैं. ये वो वहाँ पर फर्स्ट स्टैंजा में बता रहे हैं. Let's see the second one. And I shall have some space there, for peace comes dropping slow, dropping from the vales of the morning to where the cricket sings. There midnights all a glimmer, and a noon a purple glow, and the evenings full of the linnet's wing. तो यहाँ पर वो कह रहे हैं कि वहाँ I shall have some space there, for peace comes dropping slow. ठीक है, वहाँ शांति होगी, वहाँ सुकून होगा. वह शांति और सुकून धीरे धीरे और बढ़ती जाएगी, और उस शांति उस सन्नाटे को चीरते हुए सुबह जो है वो अपना घूंघट उठाएगी.
ठीक है। वेल्स यानी बच्चों होता है घूंघट, ठीक है, पर्दा। तो उस शांति, उस सन्नाटे को चीरते हुए जब मैं लेटा हुआ अकेले वहाँ पर होऊंगा, तो सुबह की जो किरणें होंगी अपने घूंघट को उठाएंगी और धीरे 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 वहाँ सुबह हो जाएगी। जब सुबह होगी तो सुबह सुबह मुझे वहाँ पे कीड़ों की, मकोड़ों की, सुबह सुबह क्या होता है, पक्षियों की आवाज़ें आती हैं। जो छोटे छोटे क्रिकेट होते हैं ना, पक्षी होते हैं, जो छोटे छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं, उनके भी गुनगुन गुनगुन जो बी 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 की आवाज़ आती है। तो कहने का मतलब ये है कि सुबह जो है इन सारे सन्नाटों को चीरते हुए अपना घूंघट उठाएगी और मुझे पक्षियों की आवाज़ें, क्रिकेट की आवाज़ें, कीड़े मकोड़ों की आवाज़ें सुबह सुबह धीमे धीमे जो है वो सुनाई देगी। जैसे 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 दोपहर बढ़ेगी, द मिडनाइट्स ऑल अ ग्लिमर एंड अ नून अ पर्पल ग्लो, ठीक है। तो जैसे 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 सुबह आएगी, मिडनाइट यानी कि रात की जो चांदनी है वो धीरे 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 चमकते हुए गायब हो जाएगी और सुबह के बाद एक पर्पल ग्लो यानी कि साथ बैगनी ग्लो के साथ, यानी कि चमक के साथ दोपहर जो है वो मेरे आंगन में आएगा। द इवनिंग्स फुल ऑफ द लिनेट्स विंग, और जैसे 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 शाम ढलेगी, लिनेट नाम की जो चिड़िया का झुंड है वो मेरे आंगन में आ जाएगा। मेरे इर्द गिर्द उनकी चहचहाहट मुझे सुनाई देगी। तो कुल मिला के इन्निस्फ्री में जा कर के वो शांति से अपना घर बना के रहना चाहते हैं, जहाँ शांति हो, सुकून हो, हनी बी के छत्ते हो, मतलब कुदरती चीज़ें हों, है ना। वहाँ पे सुबह सुबह जो है कीड़े मकोड़ों की आवाज़ें, पक्षियों की आवाज़ें आएँ, शाम होते ही लिनेट्स बर्ड का झुंड वहाँ पर आ जाए, मैं अकेले वहाँ रहूँ, शांति से रहूँ, सुकून से रहूँ, अपने गाँव में मज़े करूँ कुदरत के साथ। ऐसी लाइफ जो है वो जीना चाह रहे हैं कौन बच्चों? विलियम बटलर ईट्स, जो हमारे पोइट है वो। आइए लास्ट स्टेंजा देखते हैं, दैट इज़ I will arise and go now for always night and day. I hear the lake water lapping with low sound by the shore. When I stand on the roadway or on the pavement's gray, I hear it in the deep heart's core. तो वो कह रहे हैं कि एक दिन मैं उठूँगा और जाऊँगा और वहाँ पर हमेशा के लिए रुक जाऊँगा। सारे दिन और सारी रात मेरे इसी तरह बीता करेंगे। I hear the lake water lapping with low sounds by the shore. और मैं वहाँ पर जब समुद्र के किनारे पर जाऊँगा तो मैं सुन सकूँगा कि किस तरह समुद्र की, यानी कि लेक जो झील है वहाँ पर, उसकी जो लहरें हैं वो आकर किनारों से टकराएंगी। लहरों की आवाज़ें मुझे सुनाई देंगी जब वो किनारों से आकर टकराएंगी। मैं रोड के किनारे खड़ा उन झील की लहरों को उनके किनारों पर पड़ते हुए देखूँगा। और ऑन द पेमेंट ग्रे, और मैं रोड के किनारे, ग्रे कलर का पेमेंट मतलब जो फुटपाथ वाला ग्रे साइन बना होता है ना, मैं तो रोड के किनारे फुटपाथ पर वहाँ पे खड़ा होके, ग्रे कलर के फुटपाथ के पेमेंट पे खड़ा होकर के उस लेक को देखूँगा कि किस तरह इन्निस्फ्री की वो जो लेक है उसकी लहरें किनारों से आकर के टकराती हैं। और मैं शांत उस वातावरण में उन लहरों की टकराने की आवाज़ सुन रहा हूँगा, जो मेरे दिल के बिल्कुल गहराई तक आकर सन्नाटों को चीरते हुए मुझे सुनाई देंगी। तो कह रहे हैं कि वो शांति, वो समुद्र की आवाज़ बिल्कुल मेरे दिल तक मुझे महसूस होगी और मैं अपने दिल की धड़कनों को भी महसूस कर पाऊँगा। तो देखिए कितनी खूबसूरती से वो अपने उस जगह इन्निस्फ्री के बारे में बता रहे हैं कि वहाँ पे सिर्फ़ और सिर्फ कुदरत ही कुदरत होगी और मैं उसके साथ अपनी पूरी लाइफ जो है अब जीना चाहता हूँ। ऐसा हमको पोएट बता रहे हैं। तो यहाँ पर बच्चों हमारी ये पोइट्री एंड होती है। आई होप you all like this poetry very much. So enjoy reading, enjoy understanding this very beautiful poetry named as The Lake Isle of the Innisfree, written by the poet William Butler Yeats. And write its question answer, learn this chapter, know the word meanings, and also I'll ping you, I'll catch you in the next video lecture. Till then, take care, keep smiling, keep practicing, keep learning, keep growing. Bye bye my dear students, see you.